हाय दोस्तों, अगर आप भी खांसी से परेशान हैं, ब्रोजेडेक्स सिरप का उपयोग करने से आप भी खांसी से राहत पा सकते हैं। ब्रोजेडेक्स सिरप का इस्तेमाल खांसी के इलाज में किया जाता है। यह नाक और सांस नली और फेफड़ों में बलगम को पतला करता है, जिससे कफ आसानी से बाहर निकल सके। यह ठंडक का एहसास भी पैदा करता है और गले की जलन से राहत देता है। ब्रोजेडेक्स सिरप 4 दवाइयों का मिश्रण है: ब्रोमेक्साइन, गुआफेनेसिन, मेंथोल और ट्रबुटालिन। ब्रोमेक्सिन एक म्यूकोलाइटिक है जो म्यूकस यानी बलगम को पतला और ढीला बनाता है, जिससे खांसी में आराम मिलता है। ट्रबुटालिन एक ब्रोंकोडिलेटर है जो सांस नली की मांसपेशियों को आराम पहुंचाता है और इन्हें फैलाता है। साथ में यह सांस लेना आसान कर देता है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दवा को लेने से पहले डॉक्टर से भी कंसल्ट जरूर करें।